दोस्तों आज जो इन्वर्टर हम रिपेयर करने जा रहे हैं ये इन्वेरेक्स वीरोन 2 का मॉडल है 2.4 किलोवाट में। और इसमें कस्टमर के कॉल फॉल्ट ये है कि ये बिल्कुल डेड हो चुका है। यानी ये चलते चलते इसमें कोई स्पार्किंग सी आवाज़ आई है हल्की सी, और उसके बाद ये ऑन नहीं हुआ। ना ही वापडा पे ऑन हो रहा है, ना ही सोलर पे, और ना ही बैटरी पे। ये बैटरी देखें मैंने इसके साथ कनेक्ट की हुई है, लेकिन मैं इसको ऑन ऑफ़ करता हूँ, लेकिन इसमें कोई रिस्पांस किसी किस्म का नहीं आ रहा। तो चलें इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कि इसमें क्या इशू है जिसकी वजह से ये डेड कंडीशन में चला गया है। तो दोस्तों बोर्ड इसका मैंने बाहर निकाला है और बड़ा लश पश और बड़ा साफ़ सुथरा बोर्ड है इसका। असल में ये जो इन्वर्टर है ये वारंटी में था, और जो कस्टमर है वो इसको सर्विस सेंटर नहीं भेजना चाहता था। मैंने उनको बोला भी है कि आप इसको सर्विस सेंटर जो है वो भिजवा दें, तो उन्होंने कहा नहीं, इसको आप ही रिपेयर करें, क्योंकि जो कंपनी है वो आजकल एक तो बहुत लेट कर रही हैं, और दूसरा काम का भी उनका कोई इस तरह का जो है वो अच्छी सर्विस नहीं है। यानी वो पार्ट्स जो लगा के भेज रहे हैं वो कोई इतने अच्छे किस्म के नहीं हैं। तो बोर्ड तो बिल्कुल इसका साफ़ सुथरा है और कहीं से कोई डैमेज नहीं है, कोई जला हुआ नहीं है, कोई इसमें IGBT FET फटे हुए नहीं है। लेकिन इसमें जो फॉल्ट मैंने डायग्नोज़ किया है वो ये है कि इसकी जो मेन सप्लाई है ना ये वाली, ये बिल्कुल शॉर्ट हो चुकी है। और ये शॉर्ट हुई किस वजह से है, यहाँ पे ये बस वोल्टेज के ऊपर ये जो आपका FET लगा हुआ है ये शॉर्ट हुआ है, और ये इस वजह से शॉर्ट हुआ है कि आपकी जो बस वोल्टेज वाली चापरी है ये जली है। ये देखें, ये इस चापरी की हालत देखें, ये बिल्कुल अपना कलर चेंज कर गई। और जब चापरी आपकी जल जाए अंदर से, तो ऊपर ये जो इसका ये टेप टाइप लगी होती है ये अपना कलर चेंज कर देती है। ये देखें ना, ये बिल्कुल जल गई है ये चापरी, क्योंकि अगर ये बिल्कुल साफ़ सुथरी होती तो इसकी ये इस तरह की कंडीशन होती है जिस तरह ये है। तो ये चापरी सबसे पहले हीटअप हुई है, ये बस वोल्टेज के ऊपर लगी हुई है, और उससे ये जो FET है ये शॉर्ट हुआ है। उसके साथ ये जो डायोड लगा हुआ है 8120 ये शॉर्ट हुआ है, और इनकी वजह से ये जो सप्लाई है ये वाली ये डेड हो गई है, और हमारा जो इन्वर्टर है वो डेड हालत में चला गया। मैं आपको चेक भी करवाता हूँ, क्योंकि मेन इनकी सप्लाइयाँ ही ख़राब होती हैं जिसकी वजह से आपका इन्वर्टर डेड हालत में जाता है। तो मैंने मीटर को 20 की रेंज में सेट किया है। तो ये देखें, ये FET है जो मेन आपकी सप्लाई के ऊपर लगा हुआ है, तो ये टोटली शॉर्ट है। ये देखें बिल्कुल शॉर्ट शो कर रहा है। अच्छा, इसी तरह इधर आएँ तो यहाँ पे ये जो FET है बस वोल्टेज वाला ये भी टोटली शॉर्ट है। ये देखें, ये भी बिल्कुल शॉर्ट शो कर रहा है। और ये 21 का 8120 जो है ये भी शॉर्ट है। ये देखें, ये फुल शॉर्ट है दोनों तरफ से। मैं आपको लगा के चेक करवा देता हूँ, ये भी शॉर्ट, ये देखें। तो अब जो पहला काम हमने इस पे करना है वो तो ये है कि सबसे पहले तो इसकी ये चापरी बाहर निकाल के ना, और ये FET वगैरह जो शॉर्ट है इनको बाहर निकाल के डायोड वगैरह, तो इसकी सबसे पहले सप्लाई ओके करनी है, यानी इसको डेड कंडीशन से बाहर निकालना है। तो जब ये डेड कंडीशन से बाहर निकलेगा फिर इसके ऊपर जो है वो काम करेंगे इस बस एरिए के ऊपर, बस वोल्टेज वाला जो एरिया होता है। अच्छा, याद रखें जब ये आपके FET जलते हैं तो ये आपकी जो छोटी यहाँ पे SMD ICयाँ लगी हुई हैं, ये 38 45 ये ख़राब हो जाती हैं, इनको भी आपने लाजमी चेंज करना होता है। तो मैं इस पर ऑफ द कैमरा काम करता हूँ और मैं साथ साथ वीडियो शेयर करता रहूँगा। तो अच्छा, इसकी ये जो चापरी है ना ये वाली, ये हम वाइंड करेंगे इंशाल्लाह। ये वाली चापरी वाइंडिंग के वाले से पहले भी मेरे चैनल पे वीडियो मौजूद हैं, आप देख सकते हैं। तो काफ़ी सारे दोस्त पूछ रहे होते हैं कि ये जो वाइंडिंग हुई चापरी है ये क्या रिजल्ट इसका निकलता है और ये कैसी चलती है। तो मैं पहले भी बता चुका हूँ और आज भी बता देता हूँ कि वाइंडिंग जो आप चापरी की जब करते हैं, वाइंड करते हैं चापरी को, तो वो पहले से ज़्यादा अच्छा रिजल्ट देती है, बशर्तिया कि उसके टर्नें पूरी हों। तो इंशाल्लाह इसको वाइंड भी करेंगे, और इसकी वाइंडिंग की वीडियो मैं आपके साथ शेयर करूँगा, और इसकी जो सप्लाई है वो भी ओके करते हैं। हो सकता है मे भी ये वीडियो थोड़ी लंबी हो जाए, और कोशिश करें इसको मुकम्मल एंड तक देखें ताकि आपको सीखने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा मिले। तो मैं भी इस पर ऑफ द कैमरा काम करता हूँ और फिर आपके साथ इंशाल्लाह फर्दर वीडियो को शेयर करता रहूँगा। अच्छा दोस्तों, इसके बोर्ड पर मैंने काम किया है और इसमें जो ख़राब कंपोनेंट्स है वो मैंने बाहर निकाले हैं। एक तो ये जो चापरी है ये मैंने बाहर निकाली है, और ये देखें यहाँ से ये किस कदर जली हुई है। ये बस वोल्टेज के ऊपर लगी होती है, और ज़्यादातर ये चापरी जो है ना ये फॉल्टी निकलती है। मैं आपको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ। ये देखें यहाँ पे ये बिल्कुल ना स्पार्क हो चुकी है, और यहाँ से ये ठीक ठाक इसमें ना
स्पार्किंग हुई है। इधर से भी ये जल चुकी है और इस साइड से भी। ये तो इसको तो इंशाल्लाह वाइंड करेंगे। अच्छा, इसके बोर्ड की तरफ आएँ तो यहाँ पर ये चापड़ी वाली साइड है, जो मैंने यहाँ से चापड़ी निकाल के ये देखें नीचे से जल के, तो ये इसकी जो प्लास्टिक वो मेल्ट हो चुकी है तक। यहाँ पे इसका डायोड निकाला है मैंने FET, और ये इसका नंबर है। अच्छा, जो कंपनी ने नंबर यूज़ किया होता है ये IRF BG 30 नंबर है, और ये ज़्यादातर यही नंबर यहाँ पे लगा होता है। आप इसकी जगह 12N60 भी लगा सकते हैं, 20N60 भी लगा सकते हैं, 5N100 भी लगा सकते हैं। ये लाजमी नहीं होता कि जो नंबर यहाँ से निकले वही नंबर आपने वापस लगाना है तो फिर इसने चल रहा है। आप कोई और नंबर भी यहाँ पे लगा सकते हैं और वो ठीक ठाक चलते हैं, अच्छा चलते हैं, बल्कि बाद दफ़ा इनसे ज़्यादा बेहतर चलते हैं। तो ये तो शॉर्ट था फुल, इसको मैंने बाहर निकाला है। अच्छा, इसी के बिल्कुल साथ यहाँ पे इस जगह पे ये डायोड लगा हुआ था आपका। यहाँ पे इन्होंने नंबर कोई और इस्तेमाल किया, लेकिन आप यहाँ पे 8120 जो है ना उसका इस्तेमाल करें। 1560 भी यहाँ पे चल जाता है, क्योंकि यहाँ पे आपके बस वोल्टेज बनने होते हैं। ये 350 वोल्टेज के ऊपर लगा होता है, तो ये भी इसका शॉर्ट निकला है। और यहाँ पे ये जो सप्लाई इसकी ये डैमेज थी, शॉर्ट थी, यहाँ पर इसका ये जो FET था ये मैंने नया लगा दिया है, और इसकी सप्लाई मैंने आपके कैमरा चेक करके ओके कर दी है। यहाँ पे भी आपका IRF BG 30 लगा होता है। आप इसकी जगह 12N60 या 20N60 या 5N100 ये इनमें से कोई एक नंबर भी लगा सकते हैं। अच्छा, इसी तरह ये जो आपका असल में ये डबल सप्लाई होती है, और ये जो FET लगा हुआ है ये आपका IRF 630 लगा हुआ है। इसकी जगह भी आप जो है ना इनमें से कोई एक नंबर लगा सकते हैं। ये बेसिकली काम इस तरह करती है, ये जो यहाँ पे इसने सप्लाई डिज़ाइन की हुई है कि ये आपकी सबसे पहले 140 वोल्ट ये चापरी निकालती है, और ये 140 वोल्ट इस चापरी को बूस्ट करवा के तो यहाँ पर आपके 5 वोल्ट और 7912 के 8 वोल्ट जो है वो ड्राइव का होते हैं सारे, और आपके पूरे इन्वर्टर को बेसिकली यही चापरी चला रही होती है। तो ये FET जला हुआ था, इसको मैंने चेंज कर दिया, इसकी जो सप्लाई है वो मैंने ओके कर दी हैं। मैं आपको बता भी देता हूँ लगा के। ये देखें, ये इसका जो है ना वो स्ट्रक्चर है। यहाँ पे ये जो चापरी लगी हुई है, सबसे पहले आपके बैटरी के वोल्टेज इसमें एंटर होते हैं, और ये आगे से 140 वोल्ट बनाती है, और ये 140 वोल्ट आपके ये जो FET लगा हुआ है इस चापरी के ऊपर यहाँ पर आते हैं, और ये आगे मज़ीद 16 वोल्ट, 12 वोल्ट और 8 वोल्ट, ये मज़ीद 3 वोल्ट ये चापरी बनाती है। आपके 16 वोल्ट जो हैं ये माइनस में निकलते हैं, इनके ऊपर उल्टा जो है वो डायोड लगा होता है, ये माइनस में निकलते हैं, और ये आपके 7912 में चले जाते हैं। जो 8 वोल्ट हैं वो 7805 में चले जाते हैं, और जो दूसरे 12 वोल्ट हैं वो आपके फ़ैन वगैरह के लिए और सेंसर वगैरह के लिए निकल जाते हैं, और इन्हीं से फीडबैक भी कंट्रोल हो रही होती है इस पूरी चापरी की। तो ये बेसिक जो है ना आपके मेन वोल्टेज हैं इस चापरी के, ये बहुत कम ख़राब होती है ये वाली जो है, जबकि ये जो चापरी है ये ज़्यादा ख़राब होती है, और इसका FET और इसकी जो IC है ये ज़्यादा जलती है। तो ये इसकी फीडबैक के ऊपर ये वाला जो कपलर है PC 600-817 ये लगा हुआ है। आप इसकी ये दोनों टांगें शार्ट करके तो इसकी जो स्विचिंग है वो डायरेक्ट कर सकते हैं, फिर आपको ऑन ऑफ का स्विच लगाने की ज़रूरत नहीं होती। तो मैं इसको इनकी सप्लाई ओके कर चुका हूँ, मैं आपको लगा के एक दफ़ा चेक करवा देता हूँ, और फिर उसके बाद इसके बस वोल्टेज की तरफ आते हैं और उनको क्लियर करते हैं। तो इसकी सप्लाई जो है वो सबसे पहला काम आपने यही करना होता है कि इसकी जो सप्लाई है वो आपने लाजमी ओके करनी होती है। जब तक सप्लाई क्लियर नहीं होगी उस वक्त तक आपका जो सिस्टम है वो सही प्रॉपर काम नहीं करेगा। अच्छा, ये 7805 है, इस पर मैं आपको वोल्टेज चेक करवा देता हूँ एक दफ़ा। ये देखें, ये 8.1 वोल्ट इसमें इनपुट हो रहे हैं, और आउटपुट हो रहे हैं इसमें 4.9 वोल्ट, यानी 5 वोल्ट इसमें आउटपुट हो रहे हैं। और ये 7912 लगा हुआ है, ये 12.14 वोल्ट इसमें, ये बेसिकली माइनस में लगे होते हैं। ये मेरी प्राप उल्टी थी, ये असल में सीधी प्राप है इसकी। और ये वोल्टेज बड़े इंपॉर्टेंट है, ये आपने जो है ना लाजमी इनको चेक करना होता है। बाद दफ़ा क्या बल्कि ज़्यादातर ये 7912 ख़राब निकलता है, और इसके जो माइनस वोल्टेज हैं वो प्रॉपर काम नहीं करते, जिसकी वजह से आपका जो यूनिट है वो बार बार ये आपके FET वगैरह जलाता है, और भी चीज़ें आपकी ख़राब होती हैं। अच्छा, ये साथ ही मैं आपको ड्राइव भी चेक करवा देता हूँ इसकी। ये इसकी ड्राइव है, ये देखें 5.6 वोल्ट की ड्राइव इधर बन रही है, पहले IGBT 5वें IGBT के ऊपर, और इसी तरह ये जो साथ वाला है इसके ऊपर, एक मिनट, ये 5.6 वोल्ट की ड्राइव इधर बन रही है। असल में ना इनके ऊपर एक कोटिंग हुई होती है ये नमी से बचने के लिए, तो ये
आपको ना प्रॉब्लम थोड़ी दबा के लगानी पड़ती हैं। 5.6 वोल्ट की इधर बन रही है और 5.6 वोल्ट की इस पे और 5.6 वोल्ट की इसके ऊपर बांध है। बेसिकली ये 5.5 वोल्ट के डब्ल्यू सिग्नल लगे हुए हैं, तो ये उन्हीं की यहाँ पे वोल्टेज शो हो रहे होते हैं इनके टायर के ऊपर। तो ये अब तो ये कंफर्म हो गया कि हमारी जो सप्लाई हैं वो अल्हम्दुलिल्लाह ओके हो चुकी हैं। तो अब जो अगला काम करना है वो करना है इसके बस वोल्टेज एरिया के ऊपर। ये बेसिक जो फॉल्ट इसमें था जिसकी वजह से ये सारा मामला ख़राब हुआ वो ये वाला एरिया, ये तो ये वाला यहाँ पे अब हमने मेन काम करना है, इसकी चापरी को वाइंड करना है। चापरी को वाइंड करके फिर हम यहाँ पे जो इसका FET है उसके ड्राइव को ओके करेंगे, फिर इसके अंदर डायोड लगाएंगे और इंशाल्लाह हमारा जो यूनिट है वो इस फॉल्ट से निकल जाएगा, डेड कंडीशन से निकल जाएगा। तो अभी इसकी चापरी के ऊपर काम करते हैं इंशाल्लाह, इसको वाइंड करते हैं। मैं आपके साथ इसकी वीडियो शेयर करूँगा। चापरी वाइंडिंग की वीडियो पहले भी मेरे चैनल पर मौजूद है और ड्राइव जो चापरी है इसकी भी और वो भी आप देख सकते हैं। तो इसको भी वाइंड करते हैं और देखते हैं कि इसमें जो है वो कौन सा इन्वेरेक्स वालों ने जो कुलिया इस्तेमाल किया हुआ है, कितनी टर्नें हैं इसमें, और फिर इंशाल्लाह इसको लगा के वाइंड करके तो देखते हैं कि हमारा यूनिट है वो किस कंडीशन में। तो दोस्तों चापरी इसकी मैंने बाहर निकाल ली है और इसको मैं एक दफ़ा ओपन भी कर चुका हूँ। अच्छा, आपने ना इसको ओपन कैसे करना है ये समझ लीजिए। बाज़ लोग जो है ये तोड़ देते हैं यहाँ से इसको खोलते हुए। एक तो ये इसकी जो टेप ऊपर ये आपने यहाँ से उतार लेनी है इसको, और ये जो सिक्का है ना इसका ये बेसिकली कोर होती है इसकी, और यहाँ पर आपने ना हीट गन के साथ ना इसको हीट करना है, यहाँ पर ऊपर वाली साइड और इस साइड, दोनों साइडों से ना इधर भी थोड़ी थोड़ी आप हीट कर सकते हैं। हीट करेंगे ना, इतना हीट नहीं करना कि ये इसकी प्लास्टिक की मेल्ट हो जाए, यानी इतना हीट करना है कि ये गर्म हो जाए। और जैसे ये गर्म होगा तो ये जो भी शलग लगी होती है ना, ये इन्होंने जो भी पेस्ट वगैरह इसको जोड़ने के लिए लगाई होती है वो पेस्ट मेल्ट होती है, और जैसे वो मेल्ट होती है तो आपका ये जो सिक्का है ये देखें आराम से बाहर निकल आता है ऐसे। ये अगर तो इस तरह निकल आए तो फिर भी ठीक है, अगर इस तरह ना निकले तो फिर गर्म पानी में इसको ना सही एक प्याले में गर्म पानी लेके ना तो उसमें इसको जो है वो डाल दें और तकरीबन 5-6 मिनट इसको रहने दें और ये अपने आप जो है ना ये निकल आएंगे। तो कोशिश करें। अच्छा, अगर ये टूट भी जाए ना, बिलफर्ज यहाँ से ये टूट जाता है, ये लेग टूट जाती है, ये टूट जाती है, यहाँ सेंटर से टूट जाता है, तो फिर भी कोई इशू नहीं है। आप इसको वापस अपनी जगह रख के तो एल्फी वगैरह यहाँ टेप लगा सकते हैं, उससे भी ये काम करना शुरू कर देता है। तो अच्छा, उसके बाद आपने मेन काम क्या करना है कि इसका डायग्राम बना लेना है इस तरह का। ये देखें, ये इसकी जो ना ये सीधी साइड है, ये इस तरह ऐसे, ठीक है। बल्कि ये कट भी बीच में बना लेते हैं। ये वाला जो कट है ना, ये हमें पता चल जाएगा कि ये हमारी जो सीधी साइड है वो कौन सी है। ये कट भी बना लेते हैं ये। तो इस तरह आपने ना इसका एक स्ट्रक्चर बना लेना है। जो पॉइंट हमारे वाइंडिंग वाले हैं ना उनको थोड़ा सा आपने यहाँ पे लंबा बना लेना है, और जो छोटी ये बिल्कुल खाली लेग्स हैं, यहाँ पर कोई वाइंडिंग नहीं है, ये इसको सपोर्ट देने के लिए होती हैं। तो यहाँ पर आपने इनको ज़रा छोटा रखना है। जहाँ पे हमारी वाइंडिंग आनी है ना उन पॉइंटों को ज़रा लंबा आपने बना लेना है, ठीक है। तो अब जितनी टर्नें आपने उतारनी है ना बिलफर्ज, ये पहला पॉइंट है। तो जहाँ से जितनी टर्नें उतरेंगी आपने उनके साथ उतनी टर्नें लिख के तो साथ ब्रैकेट में 1 लिख देना है। इसी तरह इधर आ जाना है और फिर इधर आ जाना है। ये 3 इसमें जो है ना वो कॉइल डले होते हैं और 3 इसमें कॉइल डलते हैं। तो जो तरतीब से जिस तरतीब से निकलेंगे उसी तरतीब से डलेंगे। यानी ये फ़र्ज़ करें 1, 2 और 3 है ना, तो फिर जब डालने हैं फिर आपने तो फिर 3 पहला, दूसरा बाद में, और जो पहला वो आखिर में, ये आपने तरतीब रखनी होती है। तो इसको अब खोलते हैं और खोल के चेक करते हैं कि हमारी जो टर्नें हैं वो पहले जो कॉइल है उसमें कितनी टर्नें डली हुई थी। फिर उसको मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ और साथ साथ मैं वीडियो शेयर करता रहूँगा। अच्छा दोस्तों, ये पहला जो सेट था ये 44 टर्नों का था, और इसमें यहाँ से लेके, यानी ये जो पॉइंट है ये वाला, यहाँ से लेके यहाँ तक पहला कॉइल डला हुआ था। यानी यहाँ से यहाँ तक ये जो 2 पिनें हैं, ये वाली ये ओपन है, आज़ाद है, ये ऐसे बेसिकली आती है ऐसे, ठीक है। और ये पहली 2 जो हैं ये बिल्कुल इनमें कोई तार नहीं होती है, वैसे सपोर्ट देने के लिए होती हैं। ये जो तीसरा पॉइंट था इसका, यहाँ से यहाँ तक 44 टर्नें थी। ये नंबर, ये तकरीबन 29 नंबर तार है और ये बिल्कुल ख़त्म हो चुकी है। ये देखें जल के ना एनेमल उतरा हुआ है इसका। तो ये तो इसकी पहली टर्नें थी। अच्छा, अब जैसे जैसे आप टेप उतारते जाएंगे तो जो अगला सेट सामने आएगा, हो सकता है अगला ये सेट सामने आ जाए, ये आ जाए, तो उसी हिसाब से आपने उसकी टर्नें नोट कर लेनी है। अच्छा, अब यहाँ पे ना एक और बात ज़हन में रख लें, ये बड़ी इंपॉर्टेंट है
कि यहाँ पे ये जो कुछ टर्नें हैं ना, अब ये देखें, ये मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाता हूँ। ये देखें, ये जो टर्न है ना, ये वाली यहाँ से ये यहाँ तक डली हुई थी, अब आगे ये इसके साथ जो है सीरीज हुई हुई है, ये देखें। यानी यहाँ से यहाँ एक और सेट है, लेकिन ये इसके साथ भी सीरीज हो गए तो इधर आई हुई थी। तो अब ये जो है ना, यहाँ पर आपने जो अगला जब आपने सेटअप रिवाइंड करना है यहाँ पे, तो फिर आपने ये इसके साथ इसको ऐसे लिंक जोड़ना है। यानी यहाँ पर आपने इसको जब ये दूसरा सेट इधर फ़र्ज़ करें आएगा, तो ये जो इसका एक पॉइंट है ये इसके साथ जुड़ेगा। यानी ये तीनों दोनों सेट आपस में सीरीज होंगे यहाँ पे, ठीक है। इसका आपने ख़ास तौर पे ध्यान रखना है। ये दो अलग अलग पिनें नहीं, यानी कि ये सेंटर वाली पिन जो है कॉमन हो जाएगी, इस सेट की भी और इस सेट की भी। तो अब इसमें अगली टर्न निकालते हैं और देखते हैं कि उसमें कितनी टर्नें हैं, और फिर मैं आपके साथ फर्दर वीडियो शेयर करता हूँ। तो दोस्तों दूसरा जो सेट है वो भी मैंने से निकाला है, ये 200 टर्नों का। और ये देखें, ये बिल्कुल ये तो तार सही मानों में ना जल के ख़त्म हो गई है, ये देखें। और यही असल में सेट था जो बेसिक जला हुआ था इसमें। तो ये इसका जो सिरा था वो यहाँ से लेके, यानी ये पहला, ये देखें अभी ये इसका मैंने उतारा नहीं है इसके साथ, ये पहला था, और यहाँ से ये राउंड होके तो ये इसके साथ इधर जुड़ा हुआ था। ये 200 टर्नें हैं और ये दूसरी कॉइल है। पहली 44 टर्नें थी, अब ये दूसरी जो सेट था इसमें 200 टर्नें थी। अब ये तीसरा रह गया ये वाला सिर्फ, उसके बाद हमारी चापरी जो है ये एम्प्टी है। अब ये जो है ये थोड़ी मेरे ख्याल मोटा नंबर होगा इससे, और जो है वो इसकी टर्नें भी कम है ये वाला जो है, और ये तीसरा और आखिरी सेट है। अच्छा, अब इसके बाद जब हमने इसको रिवाइंड करना है तो फिर जो तीसरा है ना वो पहले नंबर पे वाइंड होगा। यानी ये वाला जो है ना ये पहले, ये जो अभी उतरा है ये दूसरा 200 टर्नों वाला ये दूसरे नंबर पे, और जो 44 टर्नों वाला पहले नंबर पे था ये आखिर में तीसरे नंबर पे रिवाइंड होगा। तो अब इसको निकालते हैं तीसरे को और देखते हैं कि इसमें कितनी टर्नें डली हुई थी। तो दोस्तों फाइनली आखिरी टर्नें हैं वो भी हमने निकाल दी हैं, और ये 55 टर्नें निकली हैं, ये देखें। और ये तीसरा जो सेट है वो भी निकल चुका, और ये छापरी बिल्कुल खाली हो चुकी है। तो अब इसकी क्लीनिंग करके ना अच्छे से सफाई करके, तो फिर आपने इसके साथ मज़ीद काम करना होता है, यानी नए तरीके से मज़ीद वाइंड करनी होती है। अब ये इसकी तार की हालत देखें ज़रा, ये देखें, ये बिल्कुल जो है ना ये ख़त्म हो चुकी है तार, और ये 30 नंबर है। आप इसकी जगह 29 नंबर भी लगा सकते हैं, ठीक है। और तार कोशिश करें कि अच्छे वाली डालें, कापर में हो, ओरिजिनल कापर में हो, और सिल्वर नहीं आप इसमें लगा सकते, ये ध्यान में रखना है। सिल्वर तार आपने यूज़ नहीं करनी है, आपने हमेशा कापर की तार जो है उसी को इस्तेमाल करना है, और कोशिश करनी है कि किसी अच्छी कंपनी की तार जो है वो इस्तेमाल की जाए। तो अब इसको रिवाइंड करते हैं, और रिवाइंड करने का तरीका मैं आपको बता चुका हूँ पहले भी, कि पहले जो तीसरा सेट है वो, फिर दूसरा, और फिर पहला। तो अब इसको रिवाइंड करता हूँ मैं। रिवाइंड करने की वीडियो भी आपके साथ में शेयर करता रहूँगा। असल में ये प्रॉपर वीडियो आपके साथ पूरी इसलिए शेयर नहीं कर रहा कि फिर वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी, और ये वीडियो वैसे थोड़ी लंबी होने वाली है, तो इसलिए ये साथ साथ मैं आपको लिख के इसलिए बता रहा हूँ ताकि आप ज़हन नशीन हो जाए, आपको पता चल जाए कि इसको किस तरह बेसिकली वाइंड करना है। तो चले मैं इसको इसमें पहले टर्नें लगाता हूँ और फिर आपके साथ वीडियो शेयर करता हूँ। तो दोस्तों ये देखें, इसमें जो 55 टर्नों वाला सेट था वो मैंने डाल दिया है, और ये जो तार मैंने इस्तेमाल की है ये 29 नंबर है, और ये सुपर नाइस वालों की ओरिजिनल जो कापर में तार आती है ना, ये वो वाली है मेरे पास। तो ये 55 टर्नें मैंने डाल दी हैं, और ये तीसरा जो सेट था वो वाला है, और रिवाइंड करते हुए पहला। अब इसके ऊपर आप टेप लगा लें, सलोशन टेप, या कोई और आप चीज़ लगाना चाहते हैं इसकी सेपरेशन के लिए वो लगा दें। मैं तो सलोशन टेप का इस्तेमाल ही करता हूँ, आप कोई चीज़ भी इसमें रख सकते हैं ताकि एक साइड दूसरे साइड से सिर्फ सेपरेट हो जाए, अलग हो जाए। तो अभी ये 55 टर्नें मैंने इसमें डाल दी हैं। अच्छा, ये वाइंड इस तरह इनकी डायरेक्शन थी, उतरते हुए ऐसे और वाइंड करते हुए ऐसे, यानी ये पहला सिरा यहाँ से, फिर ये ऐसे वाइंड हुई, ये 55 टर्नें गई और आखिरी सिरा यहाँ पे आके ये लगा। इनकी डायरेक्शन का आपने खास तौर पे ध्यान रखना होता है। इसको ऐसे आप वाइंड करेंगे तो ये नहीं चलेगी, इसको इसी तरह ही वाइंड करना है, फिर इसकी जो मैग्नेटिक फील्ड है वो प्रॉपर तरीके से बनेगी और आपके जो वोल्ट हैं वो बनेंगे। नहीं तो आपका जो FET है वो बार बार जलता रहेगा अगर आपकी टर्नें उल्टी पड़ गई तो। ये अपने खास तौर पे ध्यान में रखना है, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है।
अच्छा, उसके बाद अब बारी है 200 टर्नों वाली इस सेट की। तो इसको मैं डालने लगा हूँ और इसको डालने के बाद फिर आखिरी सेट डाल के तो इंशाल्लाह फिर इसको लगा के चेक करते हैं कि हमारा जो इन्वर्टर है वो आउटपुट पे गया या नहीं गया। तो दोस्तों फाइनली 200 टर्नों वाला जो सेट है वो भी मैंने इसमें डाल दिया है, ये देखें। अच्छा, ये लाजमी नहीं है कि हर सेट आपका लेयर बाय लेयर ही आए, कोशिश तो यही करनी चाहिए कि लेयर बाय लेयर ही आए, यानी इतना जो है वो एक ही जगह वो इकट्ठा ना हो जाए आपका सेट सारा। तो अगर लेयर बाय लेयर नहीं भी आता तो फिर भी कोई इशू नहीं है। तो ये 200 टर्नों का जो सेट है वो मैंने इसमें डाल दिया है अल्हम्दुलिल्लाह। और ये देखें, ये पहली हमारी ये जो पॉइंट है ये हाली था, ये दूसरा ये पहला सिरा इधर आ गया, फिर ये हाली था और ये चौथा जो है ये इसके साथ इधर आ गया। तो ये 200 टर्नें, अच्छा ये 210 भी हो जाएं या 205 भी हो जाएं तो 5-10 का फ़र्क नहीं पड़ता, या 195 भी हो जाएं तो फिर भी कोई इशू नहीं है। तो 5-10 टर्ने का कोई नहीं इसमें इशू होता है इतना ऊपर नीचे होने का। तो अब इसको सेपरेशन के लिए इसमें आप वापस टेप लगा के या कोई कागज़ वगैरह या गत्ता रख के तो फिर इस पर आप अगली जो है वो अपना जो टर्न है वो देंगे। अच्छा, इसमें आखिरी सेट आप मैं डालने लगा हूँ 44 टर्नों वाला, और इसकी सेपरेशन मैं इंशाल्लाह ये कागज़ रख के और सॉल्यूशन टेप रख के करूँगा। आप इसकी जगह पेपर भी रख सकते हैं, फिर बाद दफ़ा वो पेपर की मोटाई ज़्यादा होने की वजह से ना जो मैग्नेट है वो ऊपर अच्छे से बैठता नहीं है। तो कोशिश ये करें कि आप टेप लगा लें या ब्रीक पेपर वगैरह रख के ना, तो उससे आप इसको सेपरेट कर लें। तो अब आखिरी इसमें मैं टर्नेट देता हूँ आखिरी सेट की, तो फिर देखते हैं कि इसमें जो है वो इसकी कैसी परफॉर्मेंस है लगा के। तो दोस्तों ये हमारा तीसरा और आखिरी सेट भी मुकम्मल हो चुका है, और ये देखें इसमें जो 44 टर्नें थी वो भी मैंने इधर लगा दी हैं। और यहाँ पर मैंने आपको जो एक बात बताई थी शुरू में कि ये देखें, ये यहाँ पे ये जो सेंटर वाला पॉइंट था ये कॉमन था। ये देखें, ये पहला सेट यहाँ से यहाँ तक आया और दूसरा यहाँ से यहाँ तक आया, और ये जो सेंटर वाला पॉइंट है ये इन दोनों सेटों का कॉमन है। तो इसका अपने खास तौर पे ध्यान रखना होता है। तो अब इसको फाइनलाइज़ करते हैं इसके ऊपर टेप वगैरह लगा के। तो इसका मैग्नेट जो है, अच्छा ये बाद दफ़ा यहाँ से ना ये देखें, ये यहाँ से ज़रा तार हमारी ना बाहर निकल आई है। तो इसको फिर आप रख के ना किसी प्लास्टिक वाली चीज़ के साथ यहाँ से आप थोड़ा सा प्रेस करेंगे तो ये जो तार है ये वापस अंदर हो जाएगी, जिससे आपका जो सिक्का है वो आसानी के साथ लग जाएगा। तो इसको अब फाइनलाइज़ करते हैं और फाइनलाइज़ करके इंशाल्लाह फिर इसको लगा के तो टेस्ट करते हैं। तो दोस्तों अल्हम्दुलिल्लाह हमारी चापरी मुकम्मल तरीके से वाइंड हो चुकी है, और सोल्डरिंग के साथ मैंने इसको सोल्डरिंग आयरन के साथ टांगे वगैरह लगा दी हैं। मैं आपको जूम करके दिखाता हूँ, ये देखें। अच्छा, सोल्डरिंग आपने ना सही इसके सही पॉइंटों के साथ ना सही काविये का टेम्परेचर गर्म करके ना अच्छे तरीके से करनी होती है, क्योंकि आपके ये जो तार है ना इसके ऊपर नैमल जो है ना वो गर्म होकर उतरे और टांका आपका सही प्रॉपर तरीके से लगे। और टेप इसके साथ ऊपर मैंने ओरिजिनल जो उतरी थी वही लगा दी है, ये इसका नंबर है, ये आप देख लें। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये प्रॉपर तरीके से वाइंड हो चुकी है और मुझे पूरी उम्मीद है कि ये ज़बरदस्त तरीके से चलेगी। तो अब इसको लगाते हैं और लगा के इंशाल्लाह तो इसको टेस्ट करते हैं और देखते हैं कि हमारा जो इन्वर्टर है वो किस कंडीशन में है। तो दोस्तों चापरी मैंने इंस्टॉल कर दी है इसके अंदर, और इसके साथ जो मैंने इसका 8120 है वो भी लगा दी है। और यहाँ पे जो मैंने FET का इस्तेमाल किया ये 12N60 है। आप 12N60 BG30 उसके बाद 5N100 20N60 ये सारे नंबर आप इसकी जगह लगा सकते हैं। 17N40 भी इसकी जगह चल जाता है। तो चापरी मैंने लगा दी है, ये देख लें। मैं आपको एक दफ़ा जूम करके भी दिखा दूँ, आप ये ना समझेंगे शायद मैंने चेंज कर दी है, वही चापरी है। और इसको ये ऊपर तो मैंने मुझे टेप और नहीं मिली तो ये सॉल्यूशन टेप भी थी, तो ये सीधा पता चल जाता है कि ये वाइंड हुई है। खैर मैंने लगा दी है और थिनर के साथ सफाई वगैरह कर दी है इसकी यहाँ से, ये ठीक है प्रॉपर तरीके से। और यहाँ पर इनकी भी सफाई वगैरह कर दी है। ड्राइवें मैंने चेक कर ली हैं, यहाँ पे 5.8। अच्छा, कुछ इन्वर्टर में यहाँ पे ये जो आपका FET लगा हुआ है ना ये इस चापरी के ऊपर, यहाँ पे 5.8 की ड्राइव आती है। और जो दूसरे हमारे सेट हैं जिनमें अलग MPPT लगा होता है उनमें 4.5 वोल्ट और 6.2 वोल्ट इन यहाँ तक इन इतनी ड्राइव इनमें बनती है। तो ये आपने लाजमी चेक करके तो फिर लगाना, क्योंकि जब आपकी यहाँ पे ड्राइव बन जाए तो समझें कि आपका ये जो 38-45 है ये काम कर रहा है और ये बाकी जितनी डिस्टेंस हैं ये ओके हैं। और जब तक ड्राइव ही नहीं बनेगी उस वक्त तक आपने इसमें अपना जो FET है वो इंस्टॉल नहीं करना।
ये मैंने 8120 भी लगा दी है। ये 8120 आपका 8 एम्पेयर और 120 1200 वोल्ट का होता है। इस पे मेरी एक अलग वीडियो बनी हुई है, मौजूद है, या आप चैनल पे जाके उसको भी देख सकते हैं। तो बाकी यहाँ पर जो सप्लाइयाँ थी वो मैंने ऑलरेडी जो है वो पहले चेक कर ली हैं, ये बनी हुई हैं ये वाली। और अब इसमें मैंने कार्ड वगैरह लगा दिया। अब इसको इंशाल्लाह लगा के तो टेस्ट करते हैं, बॉडी के अंदर फ़ैन वगैरह बॉडी के अंदर मौजूद हैं, तो लगा के टेस्ट करते हैं कि हमारा जो इन्वर्टर है वो किस कंडीशन में है। तो दोस्तों इन्वर्टर के कनेक्शन मैंने मुकम्मल कर दिए हैं। और अभी इसका फ्रंट जो पैनल है इसके मैंने पेज वगैरह नहीं लगाए। एक दफ़ा आपको फ़ाइनल लुक इसकी दिखा देता हूँ। ये देखें, वही चापरी लगी हुई है, ये देखें। और ये देखें, और इसको ऑफ द कैमरा मैं एक दफ़ा टेस्ट कर चुका हूँ। और अल्हम्दुलिल्लाह पहली ही अटैम्प्ट में हमारा ये इन्वर्टर जो है वो ओके हुआ, पहली ही अटैम्प्ट में। कोई इसमें और चीज़ जो है ना वो मैंने नहीं डाली। अब मैं इसको ऑन करता हूँ, बैटरी के साथ अटैच किया हुआ मैंने। तो ये देखें अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल प्रॉपर तरीके के साथ इन्वर्टर ऑन हो चुका है। 230 आउटपुट पे चला गया है और इसके सारे वोल्टेज अपनी अपनी जगह पे पूरे हैं। मैं ऑफ द कैमरा चेक कर चुका हूँ। और बस वोल्टेज भी बहुत ज़बरदस्त बने, बेहतरीन बने। और इसकी चार्जिंग और इसका जो MPPT है वो भी मैं टेस्ट कर चुका हूँ ऑलरेडी। तो दोस्तों मेहनत करने से आपका जो है ना वो आपको फल ज़रूर मिलता है उसका। तो ये चापरी का फ़ॉल्ट एक ऐसा फ़ॉल्ट होता है कि जिसकी वजह से बहुत सारे जो दोस्त हैं वो सेट को वापस भेज देते हैं। मैं जानता हूँ, मेरे पास आते हैं सेट ऐसे जिनकी चापरी ख़राब होती है और कस्टमर कहता है कि मैं फ़लाने कारीगर को भी दिखाया, फ़लाने को भी दिखाया, फ़लाने को भी दिखाया, लेकिन उनसे ये रिपेयर नहीं हुआ। तो ये वीडियो बनाने का मकसद ये, हालांकि मेरे पास नई चापरियाँ मौजूद होती हैं, पड़ी हुई हैं, लेकिन आपके लिए मैंने इसलिए किया कि आप लोग भी देख के इसको सीख लें। और आप ख़ुद अपनी शॉप पे भी इस चापरी को वाइंड करके तो अपना जो यूनिट है वो बजाय वापस भेजने के, तो आप उसी को पर मेहनत करके उसी चापरी पर तो आप उस इन्वर्टर को चला सकते हैं। और चापरी जब वाइंड होती है तो वो पहले से ज़्यादा अच्छी चलती है। अब इसमें 30 नंबर तार निकली और मैंने 29 नंबर तार डाली है इसमें, वो ज़्यादा बेहतर है 30 नंबर से। तो उम्मीद करता हूँ आप दोस्तों को नया ज़रूर कुछ सीखने को मिला होगा। अगर वीडियो ज़्यादा लंबी हो गई तो उसके लिए माज़रत। और कमेंट में अपने राय का इज़हार ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर कर दें, लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें।